दीपक खुद जलकर जगत को क्या देता है रोशनी कवि किसको जग में नाम कमाना कहते हैं इंसान आंधी और पानी को कौन सहता है फूल त्यार पिम्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए आपके आसपास कौन कौन से फूल दिखाई देते हैं तो हमारे आसपास गेंदा चमेली गुड़हल और चंपा के फूल दिखाई देते हैं प्रकृति के तत्व कौन कौन से हैं? तो प्रकृति के पांच तत्व हैं पृथ्वी जल अग्नि वायु और आकाश दीपक दुनिया को कैसे रोशन करता है तो दीपक अपने हृदय को जला कर, जला जलाकर दुनिया को रोशन करता है हम किस तरह धरती को महका सकते हैं तो एनी अंदर विद्यार्थी मित्रों जवाब। धरती को स्वच्छ बनाने के लिए हम कूड़े कचरे को इधर उधर न डालकर कूड़ेदाने में डालेंगे धरती को सुंदर बनाने के लिए हम अधिक से अधिक पेड़ लगाएंगे हम बाग और फुलवारियां लगाने की प्रवृत्ति में सहयोग देंगे सूरज की किरणें जगत को कैसे चमकाती है तो सूरज की किरणें अंधकार को दूर भगाकर सारे संसार को प्रकाशित करके चमकाती है सूरज की किरणें हमें क्या संदेश देती है तो सूरज की किरणें प्रतिदिन धरती पर आती है और वे रात के अंधेरे को दूर करके सारे संसार को प्रकाशित करती है

सातवू है जगत में नाम कमाने के लिए आप क्या क्या करेंगे तो इन जवाब जगत में नाम कमाने के लिए हमें सदा अच्छे काम करने चाहिए दिन हीन दिन हीन लोगों की सेवा करनी चाहिए प्रश्न तरह अ निम्नलिखित वर्णों को कोई भी मात्रा लगाकर शब्द लिखिए रंग जगत फूल कागज कलम मगर उदाहरण अनुसार शब्द में दिए गए वर्णों का प्रयोग करके नीचे शब्द लिखिए प्रसंग कथा बराबर ऐसे निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में कीजिए उजाला चारों ओर उजाला है दीपक दीपक खुद जलकर दूसरों को रोशनी देता है सूरज सबको रोशनी देता है प्रकृति प्रकृति का नजारा काफी सुंदर है रोशन तुम मेरा नाम रोशन करना प्रश्न पांच निम्नलिखित शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए। धरती को सुंदर बनाना चाहिए फूल हमें जीवन में मुस्कुराहट देते हैं सूरज सबका जीवन दाता है दीपक जगत को रोशनी देता है सूरज प्रकाश फैलाता है उदाहरण के अनुसार समान प्रास वाले शब्द लिखिए मानवता समानता महानता उदारता खाना जाना खाना पीना सोना खेलना पढ़कर लिखकर सुनकर कहकर देखकर लिखाई पढ़ाई इकाई सुनाई सफाई निम्नलिखित शब्दों का वचन परिवर्तन करके उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए गमला गमले वहां कई सारे गमले हैं लड़की लड़कियां मैदान में लड़कियां खेल रही है आफत आफते कश्मीर के ऊपर कई सारे आफते है हम में मैं काफी खुश हूं नदिया नदी नर्मदा गुजरात की सबसे बड़ी नदी है नीचे दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द कविता में से ढूंढकर लिखिए और वाक्य बनाइए बराबर तो जल पानी तिमिर अंधेरा संसार लोक हृदय सूर्य तो मैंने उसे पानी के लिए तरसते पाया। अंधेरा उनमें जान डालता है जान डाल देता है मेरे दादाजी परलोक चले गए हमारे घर उर्मे सबके लिए प्रेम होना चाहिए सूर्य प्रकाश देता है आगल विद्यार्थी मित्रों तो प्रश्न आठ ब निम्नलिखित शब्दों के विरोधा शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए धरती तो आकाश आकाश में पंछी उड़ रहे हैं डरपोक निडर वो निडर इंसान है सवाल जवाब इसका जवाब काफी शानदार है प्रकाश अंधेरा रात को काफी अंधेरा है दिन रात रात काली होती है सुगंध दुर्गंध इससे दुर्गंध आ रही है प्रश्न नौ और निम्नलिखित वाक्य में से सर्वनाम दर्शाने वाले शब्दों को रेखांकित कीजिए और कोष्टक में लिखिए यह मेरी किताब है ये सेब है ये हम घूमने आएंगे हम वह जा रहा है वह कौन हो तुम कौन नौ ब नीचे दिए गए विकल्प में से सर्वनाम पहचान कर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए वे वे सुंदर फूल है आप, आप यहाँ कैसे कौन कौन है आप इससे कुछ गिरा है कुछ जैसी करनी वैसी भरनी प्रश्न दो नीचे दिए गए भावार्थ वाली काव्य पंक्ति या से ढूंढकर लिखिए तो जग को रोशन करने के लिए दीपक अपना हृदय जलाता है दीपक को देखो कैसे ये हरदम जलता रहता है फूल हर एक परिस्थिति को हंसकर सहते हैं बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं और नीचे दिए गए संकेतों को पहचान कर उसके नाम लिखिए पेट्रोल पंप सार्वजनिक टेलीफोन पाठशाला चिकित्सा सेवा चित्र के आधार पर पांच लिखिए। बराबर तो हैं पांच छा तो ये चित्र नदी किनारे का है नदी किनारे हरी भरी घास बिछी हुई है नदी किनारे पौधों पर फूल लगे हुए है आकाश में पंछी उड़ रहे हैं नदी के जल में बत्तखें तैर रही है चित्र में सूरज ऊपर चढ़ रहा તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો કમ્પ્લીટલી સોલ્યુશન થયું તો આની પીડીએફ તમારે જોતી હોય તો એપ્લિકેશનમાંથી મળી જશે તો તમારા મિત્રો દોસ્તો ને જાણ કરો ચેનલમાં ન હોય ચેનલ સબસ્ક્રાઇબ કરો તો એ સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત